हेलो अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहम्मद अफरीदी और आज हम बात करेंगे लाइज के बारे में कि लोग क्यों झूठ बोलते हैं। तो झूठ बोलना इट्स नॉट अ गुड हैबिट, लेकिन इसमें फिर कुछ टाइप्स हैं और कुछ लोग हैं जो झूठ बोलने पर मजबूर होते हैं। अच्छा, झूठ बोलने के दो किस्म होते हैं। एक होता है वाइट लाई, जिसका ज़्यादा नुकसान नहीं होता या जिसका आउटकम ख़तरनाक नहीं होता। दूसरा है ब्लैक लाई, जो कि जिसका आउटकम बहुत ख़तरनाक होता है और कॉन्सिक्वेंस भी उसके जो है बहुत ख़तरनाक होता है। तो लोग झूठ बोलते हैं ड्यू टू डिफरेंट रीजंस। सबसे पहले टू डिफेंड देमसेल्फ, ये सबसे कॉमन है। अगर एक बंदे ने अपने आप को बचाना है, सो दे टेल अ लाई। एक बच्चा है, उसने कुछ काम किया है, बुरा काम, और ही हैजंट डन समथिंग, तो आप उससे जब पूछें तो वो कहेगा मैंने तो ये किया है या मैंने तो उसे नहीं मारा। तो ही इज़ टेलिंग अ लाई इन ऑर्डर टू सेव हिमसेल्फ। तो वो उस जगह पे झूठ बोलता है बिकॉज ही वांट्स टू सेव हिमसेल्फ। दूसरी रीज़न जो है वो लोगों को सेव करना, यानी कि आप देख लें तो एक बंदा है, ही हैज़ बीन टोल्ड कि आपने ये नहीं बताना, यानी कि मेरा नाम नहीं लेना कि इसने ये किया। तो उस जगह पे वो झूठ बोलता है कि मैंने ये नहीं देखा या उस बंदे को मैंने नहीं देखा या उसने नहीं किया। तो उस जगह पे वो झूठ बोलता है बिकॉज ही इज़ वो से मजबूर किया जा रहा है, तो वो उस जगह पे झूठ बोल देता है। इसके बाद जो तीसरा रीज़न है वो है सोशल एक्सेप्टेंस, यानी कि एक रिलेशन को बरकरार रखने के लिए, एक कॉन्फ्लिक्ट को ख़त्म करने के लिए, लड़ाई ख़त्म करने के लिए लोग झूठ बोलते हैं। सो दिस कैन ऑल्सो बी अफेक्टेड, यानी कि एक जगह पर जो है लड़ाई शुरू हो गई एंड यू नो द आउटकम वो जो है ख़तरनाक होने वाला है। तो वो बंदा ही टेल्स अ लाई, यानी कि वो कहता है कि यार ऐसा नहीं हुआ, ऐसा हुआ है। तो वो उस लड़ाई को भी रोकता है, विच इज़ ऑल्सो वाइट लाई, यानी कि उस लड़ाई को भी रोकता है और लोगों की जो उन दोनों की लड़ाई हुई है उनकी रिलेशनशिप को भी मजबूत करता है। सो दिस इज़ ऑल्सो यू नो फॉर बेटरमेंट। तो आप देखें अपने माशरे में तो ज़्यादातर लोग दे विल बी एडिक्टेड टू टेल अ लाई, यानी कि जो काम हो जाए वो आप उनसे एक चीज़ पूछोगे वो कहेगा इस तरह नहीं, इस तरह। सो आजकल झूठ बोलना इट्स रियली कॉमन। और आप अगर पास की बात करें सो लोग जो है वो उस टाइम पे ज़्यादा झूठ नहीं बोलते थे, दे वर ऑनेस्ट एट दैट टाइम, यानी कि आप बहुत पहले जाए। सो पीपल एट दैट टाइम दे वर ऑनेस्ट, दे डिड नॉट लाई टू मच। आजकल जो है ये एक ट्रेंड यू कैन से बन चुका है झूठ बोलना, एंड पीपल डू नॉट सी इट रियली हार्मफुल, जबकि ये हार्मफुल भी है और हार्मलेस भी है। दोनों तरीक़ों से दोनों जगहों पे जो है ये चलता है। तो आज के लिए इतना ही, और आई होप दैट आप लोगों ने कुछ टाइप सीखे होंगे अबाउट लाइफ। तो आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।